नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल जॉब टाइम्स में। और रेलवे ने जारी कर दिया है एनटीपीसी का पूरा नोटिफिकेशन। जी हाँ, फुल नोटिफिकेशन साइट पर डाल दिया है। तो आइए हम सबसे पहले नोटिफिकेशन देख लेते हैं। तो नोटिफिकेशन में सबसे पहले हम चलते हैं कि डेट्स पर कि कब फॉर्म भरना है, क्या करना है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं। 28 फरवरी को ये पब्लिकेशन किया गया था और ओपनिंग ऑफ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशंस ऑफ एप्लीकेशंस 1 मार्च 2019 को शाम 4 बजे से चालू हो जाएगा और क्लोजिंग ऑफ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ऑफ एप्लीकेशन 31 मार्च 2019 को रात 11:59 पर हो जाएगा। और आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं नेट बैंकिंग से, क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से, यूपीआई से। एसबीआई चालान से हो सकता है, पोस्ट ऑफिस चालान से हो सकता है। और फाइनल सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन है 12 अप्रैल 2019। जी हाँ दोस्तों, और यहाँ पर एग्ज़ाम की डेट भी आपको दी गई है कि कब किस डेट के बीच में एग्ज़ाम होगा। तो वो भी देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है टेंटेटिव शेड्यूल्ड बिटवीन जून टू सितंबर। जी हाँ दोस्तों, जून और सितंबर के बीच में आपकी एग्ज़ाम हो जाएगी स्टेज फर्स्ट CBT 1 जो हो जाएगा। अब आइए नीचे देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अंडर ग्रेजुएट पोस्ट की। जो इनकी अंडर ग्रेजुएट पोस्ट है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऑफ 12th +2 स्टेज और इट्स इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन। और एज यहाँ पर 18 से 30 दी गई है, वो भी 1 जुलाई 2019 को। तो इनमें 5 पोस्टें यहाँ पर बताई गई है। जूनियर क्लर्क, अकाउंट्स क्लर्क, जूनियर टाइप कीपर, ट्रेंस क्लर्क, कॉमर्शियल क्लर्क। तो यहाँ पे वैकेंसी आप देख सकते हैं, ये टोटल है 10,628 वैकेंसी है। इसके बाद में हम नीचे चलते हैं। तो यहाँ पर दे रखा है ग्रेजुएट पोस्ट। जी हाँ, तो आइए अब ग्रेजुएट पोस्ट की बात कर लेते हैं। इनमें 8 पोस्ट दी गई है। ट्रैफिक असिस्टेंट, गुड्स गार्ड, सीनियर कम टिकट क्लर्क, सीनियर क्लर्क, जूनियर अकाउंट्स असिस्टेंट कम टाइपिस्ट, सीनियर टाइम कीपर, कमर्शियल अप्रियंट, स्टेशन मास्टर। जी हाँ दोस्तों, स्टेशन मास्टर की यहाँ पर 6,865 पोस्ट है। और ये टोटल पोस्टें हैं 24,649 पोस्टें। जी हाँ दोस्तों, और रिजर्वेशन जो है वो भी दिया गया है, जो रूल्स हैं रिजर्वेशन के उसके अनुसार। तो अब आइए हम बात कर लेते हैं कि कब से फॉर्म यहाँ पर है, देख। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं शॉर्ट लिस्टिंग ऑफ फॉर वेरियस स्टेजेस। तो कितने कैंडिडेट्स लिए जाएंगे, कितने गुना। तो यहाँ पर लिखा हुआ है CBT shall be done at the rate of 20 times the vacancy may increases or decreases as per the requirement of railway administration। इसका मतलब ये है कि 20 गुना अभ्यर्थी लिए जाएंगे और वो कम या ज़्यादा भी हो सकते हैं, जैसे कि रिक्रूटमेंट सेल चाहेगी। अब हम बात कर लेते हैं CBT 2 और 1 में क्या डिफरेंस रहने वाला है। कि CBT 1 तो सबके लिए पेपर बेस होगा और CBT 2 है जो किसी के लिए स्किल टेस्ट होगा, किसी के लिए पेपर बेस होगा। और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग है 1/3 की, जैसा कि पहले थी अभी रेलवे में, वही नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर रहने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, जैसे कि हमने अभी बताया कि सब CBT 1 सबके लिए कॉमन होने वाला है और CBT 2 सबके लिए अलग होने वाला है। और यहाँ पर सिलेबस भी उन्होंने दे दिया है कि पैटर्न कैसा रहेगा और क्या क्या क्वेश्चन आएंगे, कितने कितने क्वेश्चन आएंगे, किस पार्ट से आएंगे, सब यहाँ पर डिटेल नोटिफिकेशन यहाँ जारी किया गया है। तो आइए वो पहले देख लेते हैं। CBT 1 के लिए एग्ज़ाम ड्यूरेशन 90 मिनट है। जनरल अवेयरनेस 40 क्वेश्चन आएंगे, मैथमेटिक्स के 30 क्वेश्चन आएंगे और रीजनिंग के 30 क्वेश्चन आएंगे। टोटल क्वेश्चन हो गए अपने 100 क्वेश्चन हो गए हैं। और एग्जामिनेशन ड्यूरेशन रहेगा 120 मिनट रहेगी। और
जो विकलांग कैंडिडेट है या दिव्यांग कैंडिडेट है उनका 120 मिनट रहेगा। जी हाँ दोस्तों, और जो नॉर्मल कैंडिडेट है उनका 90 मिनट्स रहने वाला है। और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग जैसे बताया 1/3 रहने वाली है। अब हम बात कर लेते हैं सिलेबस की। सिलेबस में मैथमेटिक्स में वही जो पहले था नॉर्मल जो भी था, नंबर सिस्टम, डेसिमल, फ्रैक्शन, और रीजनिंग में वो नॉर्मल रीजनिंग आने वाली है, जैसे कि हम देख चुके हैं पहले ALP में और टेक्नीशियन में जो हुआ था वैसा एक आने वाला है। और मिनिमम परसेंटेज ऑफ मार्क्स फॉर एलिजिबल इन वेरियस कैटेगरी के वाइज यहाँ पर मिनिमम है। एलिजिबिलिटी है UR के लिए है 40%, OBC के लिए 30%, SC के लिए भी 30% और ST के लिए 25% है। जी हाँ दोस्तों, और यहाँ पर CBT 2 के बारे में बताया गया है। लिखा है सेपरेट सेकेंड स्टेज CBT शैल बी टेकन फॉर ईच ऑफ द 7 CPC level 2, 3, 4, 5 and 6 with graded difficulty level. All postage falling within same level of 7 CPC shall have common CBT 2। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर लिखा हुआ है कि 7 CPC के अनुसार जिनका लेवल सेम है उनका CBT 2 भी सेम होने वाला है। इफ कैंडिडेट आर एलिजिबल फॉर मोर देन 1 level of 7 CPC postage एज पर देयर एजुकेशन क्वालिफिकेशन, they have to give common first stage CBT and corresponding second stage CBT for each level of 7 CPC as per the table given in the para 13.6। जी हाँ दोस्तों, इसमें ये लिखा हुआ है कि अगर वो अलग अलग पोस्ट के लिए अप्लाई करता है तो उसको 2 बार CBT 2 देना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, 2 बार अलग अलग CBT 2 देना पड़ेगा। CBT 2 की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पर। अब हम नीचे देख लेते हैं CBT 2 का क्या क्या पैटर्न रहने वाला है। तो CBT 2 का यहाँ पर पैटर्न रहने वाला है 90 मिनट्स रहेंगे, जनरल अवेयरेंस के 50 क्वेश्चन, मैथमेटिक्स के 35 क्वेश्चन और GK के 35 क्वेश्चन। टोटल क्वेश्चन हो जाएंगे यहाँ पर 120 क्वेश्चन हो जाएंगे। 1/3 नेगेटिव मार्किंग इसमें रहने वाली है। इसका लेवल अब थोड़ा हार्ड आएगा और इसका सिलेबस भी यहाँ पर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, और एप्टीट्यूड टेस्ट की हम बात कर लेते हैं। यहाँ पर एप्टीट्यूड टेस्ट किस किस का होगा ये यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है। ट्रैफिक असिस्टेंट और स्टेशन मास्टर के लिए एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, जैसे कि अभी ALP के लिए हो रहा है साइको, वैसा ही यहाँ पर भी होने वाला है। क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पर लिखा हुआ है द कैंडिडेट नीड टू सिक्योर ए मिनिमम T स्कोर ऑफ 42 मार्क्स इन ईच ऑफ द टेस्ट बैटरीज टू क्वालिफाई। दिस इज एप्लीकेबल टू ऑल कैंडिडेट इरेस्पेक्टिव ऑफ कम्युनिटी और कैटेगरी, सच दैट इरेस्पेक्टिव ऑफ SC ST OBC नॉन क्रिमिलियर जो बाकी रिजर्वेशन कैटेगरीज है, एंड नो रिलैक्सेशन इन द मिनिमम T स्कोर इज परमिशनेबल। जी हाँ दोस्तों, अब यहाँ पर टाइपिंग स्किल टेस्ट की भी बात कर लेते हैं। जो कलर की पोस्ट हैं उनके लिए टाइपिंग CBT 2 टाइपिंग होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये सारी पोस्टों के नाम लिखे हुए हैं और यहाँ से आप देखेंगे द कैंडिडेट शुड बी एबल टू टाइप 30 वर्ड पर मिनट इन इंग्लिश और 25 वर्ड पर मिनट इन हिंदी। जी हाँ दोस्तों, ऑन पर्सनल कंप्यूटर ओनली विदाउट एडिटिंग टूल एंड स्पेल चेक फैकल्टीज। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग करना चाहते हैं तो 30 वर्ड पर मिनट होना चाहिए और हिंदी में करना चाहते हैं तो 25 वर्ड पर मिनट होना चाहिए आपकी स्पीड। जी हाँ दोस्तों, CBT 2 के लिए। और अब हम बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा इसके बाद में, और यहाँ पर आपको पूरा लेवल दिया गया है कि किस किस का CBT सेम होने वाला है CBT 2। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पर देख सकते हैं आप ये यहाँ पर पोस्टें हैं, 5 पोस्टें हैं कलर वाला। यहाँ पर लेवल जिनका लेवल सेम है उनका CBT 2 भी सेम होने वाला है। जी हाँ, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर। और नॉर्मलाइजेशन फॉर्मूला सब कुछ मतलब पूरा डिटेल दिया गया है नोटिफिकेशन। जी हाँ दोस्तों, तो अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। जय हिंद, जय भारत।